الله عليه وسلم. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي بصري نورا وفي أذني نورا وإن يميني نورا وإن شمالي نورا إلى آخر الحديث، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سب سے بڑھیا وہ ہے جو قرآن پاک سیکھے اور سکھائے. ماشاءاللہ ایسے لگ رہا ہے کہ یہاں کچھ بچے پڑھنے والے بھی ہیں. بچوں تمہاری سمجھ میں آ رہا سب سے بڑھیا کون ہے جو قرآن پاک سیکھے اور سکھائے؟ خیرہ امت، سب سے بڑھیا امت تم ہو. سبحان اللہ، ساری امتوں میں سب سے بڑھیا امت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، اور امت کے اندر سب سے بڑھیا کام وہ ہے قرآن پاک کا پڑھنا اور پڑھانا. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. جتنا اللہ کا شکریہ ادا کریں اتنا کم ہے. اللہ مجھے بھی آپ کو بھی کلام پاک کی قدر کی توفیق عطا فرمائے، دل سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، دل سے پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، دل سے پڑھوانے کی توفیق عطا فرمائے. خوش قسمت ہیں وہ بچے، خوش قسمت ہے وہ ماں باپ جن کے بچے، خوش قسمت ہے وہ محلے والے جن کے محلے میں اللہ کا کلام پڑھا پڑھایا جا رہا ہے. سبحان اللہ. ایک جگہ ایک آدمی نے خواب دیکھا، اوپر سے عذاب آ رہا ہے، نیچے کچھ ایسے چھوٹے چھوٹے بچے قرآن پاک پڑھ رہے تھے، تو کچھ ایسی نورانیت اٹھی کہ عذاب کو دھکا دیا، عذاب کو اترنے نہیں دیا. ایسی نورانیت. تو جس بستی میں قرآن پاک پڑھنے والے، وہ بستی ہی خوش قسمت ہے. پتہ نہیں کتنے مصائب اور کتنے فتنوں سے اللہ حفاظت فرماتے ہیں تلاوت کی برکت سے. ان کی بھی رات گزرتی ہے جو پوری رات نیٹ چلاتے ہیں، جو پوری رات ننگے ناچ دیکھتے ہیں، ان کی بھی رات گزرتی ہے. ان کی بھی رات گزرتی ہے جو رات کو قرآن پاک پڑھتے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد میں اللہ اکبر، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ مائدہ، چھ سات پارے تہجد میں پڑھتے تھے. اور آپ کا پڑھنا عجیب و غریب پڑھنا ہوتا تھا، بہترین پڑھنا ہوتا تھا. مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے، مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ فرماتے، ہماری ساری تھکاوٹ، پورے دن کام کرتے ہوئے جو تھکاوٹ ہو جاتی ہے، وہ رات کو نفلوں میں قرآن پاک پڑھنے سے اتر جاتی ہے. اب نوافل پڑھنے کا مزاج ختم ہوتا جا رہا ہے، موبائل چلانے کا مزاج بنتا جا رہا ہے، مسجد میں بھی موبائل چلتا رہتا ہے، موبائل کے عاشق بنتے جا رہے ہیں. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد جب پڑھتے تھے تو تہجد میں ایک دعا بھی مانگتے تھے. سن رہے بچوں؟ نہیں سن رہے؟ توجہ سے سنو. اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی بصری نورا وفی سمعی نورا.
क्या बेहतरीन दुआ है, अंधेरे में उजाला मांग रहे। वहाँ मस्जिदों में चिराग नहीं था, घरों में भी चिराग नहीं जलता था, अंधेरे में उजाले की दुआ मांग रहे। सुन रहे बच्चों, नहीं सुन रहे? अल्लाह मेरे दिल में नूरानियत रोशनी अता फरमा दो। सुभान अल्लाह। बाज आदमी को तुमने देखा होगा, आँख तो है मगर रोशनी नहीं है, देखा होगा आपने, बिल्कुल आँख सही सलामत। अनजान आदमी कोई कह नहीं सकता है कि ये नाबीना है, बिल्कुल सही सलामत है आँख। कितना आदमी आपको ऐसे मिलेंगे, आँख बिल्कुल सही सलामत, रोशनी नहीं उसमें है। वो रोशनी जिससे कुछ नज़र पड़ता है वो है ही नहीं। कुछ समझ में आ रहा? ऐसे ही हमारे दिल हैं, दिल तो हैं मगर रोशनी नहीं है। इसलिए हमें हलाल बे हलाल नज़र नहीं आता, हराम बे हराम नज़र नहीं आता है। ये अंधेरे की बात है, हमारे दिलों में अंधेरा है, दिल तो है मगर रोशनी नहीं है। जिस तरह उसके आँख तो है मगर आँख में रोशनी नहीं है, उसे कुछ नज़र नहीं पड़ता है, कुछ नहीं दिख रहा है, कोई दरो दीवार भी नज़र नहीं पड़ रही है, क्योंकि उसकी आँख में रोशनी नहीं, नूरानियत नहीं है। ऐसा नाबीना है, आँखें सही सलामत है मगर रोशनी नहीं है। कभी उस दीवार में टकराता है, कभी उस दीवार में टकराता है, कभी इधर धक्के खाता है, कभी उधर धक्के खाता है। इसी तरह आज हमारा हाल है, हमारे दिल तो है मगर दिल में रोशनी नहीं है, नूरानियत नहीं है। इसलिए कभी कोल्ड ड्रिंक में जाके धक्के मारते हैं, कभी जो है वो नेट में जाके धक्के लग रहे हैं, बस ऐसे ही धक्के खाते रहते हैं। जिस तरह वो परेशान, हम भी परेशान। है सुकून? बोलते ही नहीं। अरे क्या सुकून मिलता है, परेशानी है, परेशानी बढ़ती है। जितना नंगे नाच देखो परेशानी बढ़ेगी घटेगी नहीं, बेचैनी बढ़ेगी घटेगी नहीं। वो रात तो नेट चलाएगा, सोएगा नहीं, तो उसकी सेहत खराब होगी। एक डॉक्टर साहब कह रहे थे, लोग कहते हैं वही दवाई खाते खाते ठीक हो जाते हैं, वही दवाई खाते खाते बीमार हो जाते हैं। ये टेबलेट कब तक काम करेगी भाई? ये तो रात की नींद अल्लाह की नेमत है, जो पूरे दिन की थकावट की मरम्मत कर देती है। जब ईशा के तालीम ये दी गई है, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम ईशा के बाद सो गए, ईशा के बाद नींद नहीं आ रही, ईशा देर से पढ़ो, ईशा देर से पढ़ो, ईशा के बाद बात नहीं करो, ईशा के बाद सो जाओ, सुबह को सवेरा उठ जाओ। अब ईशा के बाद जागते हैं और सुबह को सो जाते हैं। नमाजी भी कितने नमाजी सुबह को बेनमाजी, कभी बैंक में जाकर टक्कर मार रहे, बेचैनी बढ़ रही कि घट रही? बोलते ही नहीं। एक बड़े मियाँ आए थे मेरे पास, अजी मैंने शादियाँ भी की, मकान भी बनाया, अब बुढ़ापे में मुझे एक आदमी ने धोखा देकर लोन कर्ज़ कार्ड बनवा दिया, जब से वो बना है बस मेरे घर में परेशानी आ गई। दिन की जिल्लत, रात का गम खड़ा हो गया। कभी प्रधान में टक्कर मारे, कभी पार्टी में टक्कर मारे, पता नहीं कहाँ कहाँ टक्कर मार रहे। बताओ सुकून बढ़ रहा है या घट रहा? ये क्यों हो रहा? क्योंकि हमारे दिल तो है मगर रोशनी नहीं। जिस तरह नाबीना के आँख तो है मगर रोशनी नहीं है, इसी तरह हमारे दिल तो है मगर रोशनी नहीं है, रोशनी नहीं। अरे सुन रहे, सो रहे?
एक दिन मैं सबक पढ़ा रहा बैठा हुआ मदरसे में, सबक पढ़ा रहा था, अरे बच्चे सुन रहे, एक दिन मैं बच्चों को सबक पढ़ा रहा था, एक आ गया ऐसा आदमी जिसके दिल में रोशनी थी, ऐसा आदमी आ गया जिसके दिल में रोशनी थी। वो कहने लगा यहाँ तो फरिश्ते बैठे हुए हैं कन्नात खींचे हुए चारों तरफ, मुझे नहीं नजर, उसको नजर आ रहा था, क्यों? उसके दिल में रोशनी थी। यहां भी फरिश्ते बैठे हैं मगर मुझे तुम्हें नजर नहीं आ रहे, क्यों नहीं नजर आ रहे? दिल में रोशनी नहीं है हमारे। अल्लामा जाल फी कल्बी नूरा, अल्लाह मेरे दिल में रोशनी अता फरमा। वफी कल्बी वफी समीई नूरा, अल्लाह ये जो आपने कुव्वत समाअत दी है, कुव्वत समाअत, कितनों के कान है सुनते नहीं, अरे कान बोलते ही नहीं, अरे कान तो है, कितने आदमी मिले सुनते ही नहीं है। अल्लाह जो आपने कुव्वत समाअत अता फरमाई, अल्लाह इसमें भी नूरानियत अता फरमा। वफी बसरी नूरा, अल्लाह जो आपने ये कुव्वत बसारत दी है इसमें भी रोशनी अता फरमा। अंधेरे में उजाला मांगा जाए, ये तहज्जुद में मांगते थे हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दुआ मांग, अल्लामा जअल फी कल्बी नूरा वफी बसरी नूरा फी समीई नूरा वान यमीनी नूरा वान शिमाली नूरा, अल्लाह मेरे दाएं में भी रोशनी अता फरमा, अल्लाह मेरे बाएं में भी रोशनी अता फरमा, और मिन अमामी नूरा, अल्लाह आगे भी नूरानियत अता फरमा, और मिन खल्फी नूरा, अल्लाह पीछे भी नूरानियत अता फरमा, और मिन फौकी नूरा, अल्लाह मेरे ऊपर भी नूर अता फरमा, और मिन तहती नूरा, अल्लाह मेरे नीचे भी, अल्लाहुम्मा जालनी नूरा, अल्लाह मुझे नूर बना दे। अल्लामा जाल फी लिसानी नूरा, अल्लाह मेरी जबान में नूरानियत अता फरमा। जब जब जबान में नूरानियत होगी फिर गाली नहीं देने का, जब जबान में नूरानियत होगी, इल्म में नूरानियत होगी तो फिर वो गाली नहीं देने। गाली कौन देता है? देता है गाली? हाँ देता है गाली, क्योंकि जबान में नूरानियत नहीं है। बच्चे का क्या, बच्चे के अब्बा भी गाली दे रहे, बच्चे की माँ भी गाली दे रही, गाली के बगैर तो रोटी हजम नहीं, बेहतरीन चूरन, उसे बैल को चला रहा गाली दे रहा, और भैंसे को चला रहा उसे गाली दे रहा, पता नहीं कहाँ कौन सी इंसानियत रह गई। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, ये है मुसलमान, ये है मुसलमान। तो भाई अंधेरे में रोशनी मांग लो, तहज्जुद में उठ के बिलक बिलक के रो लो, जिस तरह मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह बिलक बिलक के रोते थे, बिलक बिलक। बीवी ने पूछा क्या बात, कोई दर्द है? देखा पथरी के दर्द वाला कैसे लीटर लीटर फिरता है, अरे देखा होगा नहीं देखा, बोलते ही नहीं। मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह उम्मत के दर्द में, पथरी के दर्द मानी उम्मत के दर्द में लिटे लिटे फिरते थे, बिलक बिलक के रोते थे। आज कोई अपने बच्चों के लिए भी रोने वाला नहीं, अपने बच्चों के लिए भी रोने वाला नहीं, अपनी दाढ़ी के लिए रोने वाला नहीं। अल्लाह मुझे ये सुन्नत वाली, ये सुन्नत सुन्नत के मुताबिक दाढ़ी अल्लाह मुझे अता फरमा दे, अपने लिए भी नहीं रोता बच्चों के लिए क्या रोएगा। अल्लाह शरीयत के मुताबिक मेरे कपड़े बना दे, अपने लिए भी नहीं रोता दूसरे के लिए क्या रोएगा। अल्लाह मेरे घर में शरी पर्दा नसीब फरमा, ये अपने लिए भी नहीं रोता दूसरे के लिए क्या रोएगा। अल्लाह मुझे लोन से बचा दे, कर्सी कार्ड से बचा दे, मुझे सूद से बचा दे, मुझे झूठ से बचा दे, तो अपने लिए भी नहीं रोता है। शादियों में पटाखे बजाने से और पटाखे देखने से मुझे बचा दे, खड़े खड़े खाने से और खड़े खड़े खिलाने से अल्लाह मुझे बचा दे, ये अपने लिए भी रोने के लिए तैयार नहीं।
ये दुआ मांग लिया करो। और दवा, दवा क्या है भाई? बच्चों तुमसे दरख्वास्त है, अब्बा अम्मा को वक्त दो, सारा वक्त खेल में मत दो। अपने अब्बा के पैर दबाओ, अपने अम्मा के पैर दबाओ और उनसे दुआ के लिए कहो। अरे सुनने बच्चे, हजार बुजुर्ग एक तरफ और माँ बोलते ही नहीं, हजार बुजुर्ग एक तरफ और माँ एक तरफ। बुजुर्गों से दुआ कराते हैं, माँ से दुआ नहीं कराते। माँ का पैर दबाओ, माँ का दिल ना दुखाओ। बड़े बड़े बच्चे भी माँ पे कपड़े धुलवा रहे, ये हो रही माँ की खिदमत, ये हो रही माँ की खिदमत। वक्त नहीं है, माँ बाप अपने बच्चों को वक्त नहीं देते, पैसे देते हैं बच्चे चौक में चले जावे, बीवी को पैसे देते हैं वो बाजार में चली जावे। वक्त नहीं है, ना बीवी को वक्त देते हैं, ना माँ को वक्त देते हैं, ना अब्बा को वक्त देते हैं, ना इमाम साहब के पास बैठ के अपना कुरान पाक ठीक करते हैं। इनके पास वक्त ही नहीं है, पैसे हैं बस, पैसे देते हैं। दाढ़ी काटने वाले को भी पैसे ही दिए, पैसे हैं इनके पास, इनके पास वक्त नहीं। अपने बच्चों को वक्त दो, अपने बच्चों को अपने से मानूस कर लो वरना फिर कोई और मानूस कर लेगा। अपनी बीवी को वक्त दो वरना कोई और मानूस कर लेगा। वक्त नहीं खर्च कर रहा, वक्त दो भाई, वक्त दो भाई। फिक्र करो, कुछ फिक्र करो भाई, कुछ नमाज की फिक्र करो, कुछ अपने लिबास की फिक्र करो, कुछ अपने चेहरे मोहरे की फिक्र करो, कुछ अपने बच्चों की फिक्र करो, कुछ भाई जो बेनमाज पे जो मेहनत होती है उसमें मेहनत में कुछ काम करो जी। और भाई देखो, एतराज़ का मिजाज ना बनाओ। मौज़िन पे एतराज़, इमाम पे एतराज़, उलमा पे एतराज़, मुहद्दिसीन पे एतराज़, मुफस्सिरीन पे एतराज़, मुफ्तियाने किराम, बस एतराज़ का मिजाज बन गया। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये नबी अलैहिस्सलाम पर एतराज़ करेगा, फिर ये अल्लाह पे एतराज़ करेगा। एतराज़ का मिजाज ना बनाओ, काम करने का मिजाज बनाओ। मस्जिद में आएंगे शोर में जाएंगे जी, मस्जिद में आकर काम में लग जाओ, नमाज पढ़ो, तिलावत करो, कोई मस्जिद का काम है अपने आप कर दो, शोर मत मचाओ। घर में भी शोर न मचाओ, अपने आप हाथ बटा दो घर के काम में, सुन्नत है। घर के काम में हाथ बटाना सुन्नत है, घर के काम में हाथ बटाओ, शोर न मचाओ, काम करो, काम घर में पहुँचो काम करो, घर में पहुँचो काम करो, शोर न मचाओ। तिलावत को रोज़ाना एक पारा, तीसरा कलमा दुरूद शरीफ इस्तिग़फ़ार सुबह और शाम, और जो हाफिज़ है वो नफलों में पढ़ें, जो काम करने के वो काम करें। अल्लाह ताला मुझे भी तुम्हें तौफीक अदा फरमाए। वाखिरु दुआना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।